अगर आपने कभी ट्विटर इस्तेमाल किया होगा तो आपने देखा होगा कि उसके लोगो में एक पक्षी है। आखिर वह पक्षी का नाम क्या है और लोगो में ये पक्षी को ही क्यों लिया गया, क्या है इसके पीछे का राज, जानेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि ऐसा वीडियो आप रोजाना देख पाए। दरअसल ट्विटर के लोगो में जो पक्षी है उसका नाम लैरी है और अमेरिका का प्रसिद्ध बास्केटबॉल प्लेयर लैरी बर्ड को सम्मानित करने के लिए ट्विटर के लोगो में उस पक्षी को रखा गया था। स्क्रीन में आपको कौन सा शहर का नाम दिख रहा है, कमेंट में बताएं।